Hi guys, this is Kinu Sahani. Today going make video about water pump pulley guys. So actually I want to replace it but not get it at automobile guys. Automobile पे अवेलेबल नहीं था तो बेल्ट अभी ये बेल्ट तो अवेलेबल हो गया. अभी बेल्ट रिप्लेस करूँगा बट ये पुल्ली अवेलेबल नहीं हो पाया ऑटो पार्ट्स वाले के पास. तो गाइस आई एम रिफिक्सिंग इट बाय ग्राइंडिंग पॉलिश पेपर. अभी पॉलिश पेपर से घस करके इसको लगाऊंगा गाइस. ये जब अवेलेबल हो जाएगा तो इसे रिप्लेस करूँगा. देन आई विल कॉल टू कस्टमर फॉर रिप्लेसिंग वाटर पम्प पुल्ली गाइस. तो अभी मैं दिखाऊंगा वाटर पम्प पुल्ली यहाँ से निकाल दी हो गई. ये वाटर पम्प पुल्ली है गाइस. ऐसा अगर कंडीशन गाइस शो करेगा, अगर ऐसा कंडीशन शो कर रहा पुल्ली में गाइस तो कभी भी इसे रिप्लेस करो और वाटर कस्टमर से अप्रूवल कराओ गाइस. नहीं तो क्या होएगा, बेल्ट में हो जाएगा, बेल्ट बार बार ख़राब होता जाएगा गाइस. इसमें अभी देखो डिप बन गया, पूरा रस्टी था. अभी तो मैं घस दिया हूँ उसको. अभी पूरा डिप है इसके अंदर और इधर कॉलर आया, इधर कॉलर आया. तो कैसा है कि ये नहीं रिप्लेस करेंगे बेल्ट नॉइज जनरेट हो जाएगा और बेल्ट भी ख़राब होगा. सो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो गाइस. Subscribe my channel and press the bell icon button. Thank you so much.